अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे पास डेल का ये एक चार्जर है। इसकी पावर ऑन है, लेकिन जब इसको हम ये देखें लैपटॉप में लगाते हैं तो इसमें कोई इंडिकेशन नहीं आती। ये देखें। चलिए अब हम इसे खोल कर देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। लेट्स सी। दोस्तों हम इसे ओपन करते हैं तो इसको अगर तो ये सील बंद हो, नया हो, पहली बार खोल रहे हैं तो फिर आपको पिछली वीडियो HP वाली आप चेक कर लें मेरी, जैसे उसमें खोलना है। तो इसमें तो बस जस्ट टेप लगी हुई है, तो पहले ये रिपेयर हुआ हुआ था इसलिए शायद ये ऐसे है। तो अभी इसका ये खोल के चेक करते हैं क्या मसला है इसमें। इसकी मीटर से कंटिन्यूटी चेक करते हैं। इसमें यहाँ पर एक IC लगा होता है, ये इसको चार्जिंग ट्रांजिस्टर कहते हैं। ये ट्रांजिस्टर ही है। यहाँ पे ना ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, इसको चार्जिंग ट्रांजिस्टर कहते हैं। अगर इसमें ऑडिट हो रहा हो सिग्नल तो फिर ये चार्जिंग करता है। फ्रेंड्स, मीटर से चेक किया तो केबल ठीक लग रही थी, लेकिन अभी चेक करते हैं इसका 220 लगा कर के फिर रीडिंग सही देता है कि नहीं। ये मेरा मीटर तो वीडियो में थोड़ा सा साइड पर रह गया है, इसलिए शायद आपको रीडिंग नज़र ना आए, तो मैं साइड पर रीडिंग लिख दूंगा इसकी जितनी आई है। लेट्स सी। दोस्तों अभी जब मैं वोल्ट चेक कर रहा था तो इसके सिर्फ 7.09 वोल्ट आ रहे थे। इसका मतलब है कि इसकी जो केबल है ना वो डंप कर रही है। तो मज़ीद इसको चेक करने के लिए हम केबल को ना काविये से उतार देते हैं, तो उसके बाद फिर दोबारा वोल्ट चेक करते हैं। देखें दोस्तों, मैंने केबल उतार दी है इसकी, तो केबल ने आगे से इसको शॉर्ट किया हुआ था। ये देखें, अब वोल्ट पूरे आ रहे हैं। अभी मैं इसकी केबल न्यू एक मेरे पास ब्रांडेड चार्जर पड़ा है, उसकी मैं उतार के लगाऊंगा तो फिर देखते हैं। ये दोस्तों मेरे पास केबल है। ये मैंने एक और चार्जर की जेनवन की पड़ी है मेरे पास, मैं वो इसको लगाता हूँ, फिर हम चेक करते हैं लैपटॉप पे लगा के। तो इसका मैं थोड़ा सा तारफ़ करवाता हूँ। ये आमतौर पर तो 2 पॉइंट से ही प्लस माइनस हो जाता है, लेकिन तीसरी पॉइंट किस चीज़ का है। तो ये देखें, ये जैसे आप इधर देख रहे हैं, एक ये इस तरफ है, ये माइनस है, ये वाली जो पॉइंट है। इसी तरह एक इसके नीचे जो अंदर वॉल है इसकी, ये प्लस पॉइंट है, और अंदर शायद आपको पिन नज़र आ रही हो, ये देखें, ये अंदर एक बारीक सी पिन है, वो चार्जिंग पिन है। अगर वो टूट भी जाए तो लैपटॉप चलता रहता है, लेकिन चार्ज नहीं होता। देखें, ये इसका ये माइनस पॉइंट है, ये इसका प्लस पॉइंट है, ये प्लस पॉइंट है, और ये इसका ये जो है ना, ये पिन, ये चार्जिंग वाली है, ये प्लस है, ये माइनस है। अक्सर चार्जर में ये प्लस होती है रेड वाली, ये माइनस होती है, और ये चार्जिंग वाली होती है। लेकिन इन्होंने क्या किया है इस चार्ज केबल में कि ये वाइट वाली जो है ये इन्होंने पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, और ये इसकी चार्जिंग पिन है। चलें अब हम इसमें ना लगाते हैं इसको। तो यहाँ पर भी लिखा होता है मदरबोर्ड के ऊपर, यहाँ पे शायद आपको नज़र आ रहा हो,
प्लस माइनस। अब ये पॉजिटिव पॉइंट लगाते हैं इसका। इसको करते हैं। तो हम ये टेप अब इसकी वापस लगा देते हैं। अभी हम इसको लगा कर इधर यहाँ पर वोल्ट चेक करते हैं कि हमारे 19 वोल्ट पूरे आ रहे हैं। ये देखें हमारे 19.5 वोल्ट पूरे आ रहे हैं। तो अब हम लैपटॉप में लगा के देखते हैं कि वहाँ पे क्या हालात है इसके। दोस्तों अभी हम ये चार्जर लगाते हैं इधर, तो यहाँ पर ये देखें ये चार्जर लगा दिया। ये देखें अब ये देखें यहाँ पे इसकी चार्जिंग लाइट जल रही है, और ये देखें यहाँ पर इसकी चार्ज भी आ गई है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर यहाँ पर ये प्लग इन बन जाए, समझे पावर आ गई है चार्जर से, लेकिन अगर चार्जिंग चेक करनी हो ना तो यहाँ पर क्लिक करें। अगर यहाँ पे लिखा हो कि प्लग इन चार्जिंग, तो इसका मतलब आपका चार्जर बिल्कुल ठीक है। अगर लिखा हो प्लग इन नॉट चार्जिंग, इसका मतलब आपके चार्जर की केबल ख़राब है। तो दोस्तों हमारा चार्जर अब बिल्कुल 100% ओके हो गया है। Like and subscribe my channel, and to learn more hardware press bell icon. Thanks.